नमस्कार दोस्तो आज मैं फिर से आया हूँ आप लोग के बीच एक बहुती महत्पूर्ण जानकारी को लेकर के दोस्तो आज हम जानेंगे फूल गोवी के पत्ते खाने के फायदे के बारे में आहम तोर पर लोग बजार से फूल गोवी के बारे में उसका इस्तिमाल करते हैं लेकिन क्या आपने कभी सुना है कि फूल गोवी के पत्तिया भी शेहट के लिए उतनी ही ज्यादा फायदे बंद होती है जितनी की ये सबजी यही नहीं इन पत्तियों में भरपूर मात्रा में पुशक्तत मुझूद होते हैं जो हमारे सिहत के लिए बहुती फाइदमन्द है दोस्तों जैसे जब बात आती है कैल्सियम की तब इन पत्तियों में इतना ज्यादा मात्रा में कैल्सियम मुझूद होता जो हमारी तोचा को भीतर से साफ करते हैं और कैंसर जैसे बीमारी से भी सरीर की रख्षा करते हैं इन पत्तों को आप किसी भी रूप में इस्तिमाल में ला सकते हैं जैसे इनकी सबजी या सलाद खाई जा सकती है कैल्सियम का अच्छा सोथ गोवी की पत्तियों में भरपूर म वज़ा से इन पत्तियों का सेवन हड्डियों संबंधि कई समस्चाओं से शुटकरा दिलाता है इसके इस्तमाल से हड्डियों से संबंधित समस्चाओं जैसे ऑथराइट की समस्चा से शुटकरा पाया जा सकता है प्रोटीन से भरपूर गोवी की पत्तिया प्रोटीन और के तो का सेवन बहुत फाइदेमंद होता है यह उनकी लंबाई वजन और हीमोगलोमीन के अस्तर को बढ़ाने में मदद करता है बच्चों के साथ वयसकों में भी यदि आइरन कैल्सियम और विटामिन एक ही कमी होती है तो इसका सेवन इन समस्चाओं से छूट करा दिलाता है फाइवर से भरपूर फुल गववी के पत्ते फाइवर तक्तों से भरपूर होते हैं इसी वज़ा से पाचन समंद्धी कई समस्चाओं से निजात दिलाने में सहायक होते हैं इन पत्तों को अपनी डा प्रती 100 ग्राम 40 मिलिग्राम आयरन के आपूर्ति करता है इसलिए इसमें बच्चों और महिलाओं में एनीमिया को रोकने और इलाज करने की छमता होती हैं कई अध्यन बताते हैं कि एनीमिया की उप्चार में फूल गवी के पत्कों का साग बहुत लाबडायक है फूल गवी का पत्ता बिविन परकार के एंटी ऑक्सिडेंट का बहुत अच्छा स्रोत है यह हमें मुक्त कंछती और ऑक्सिडेंटिक तनाव से बचा सकता है और इस परकार मुक्त कंछती से रक्षा करके पुरानी बीमारियों के जोखिम को कम करने में मरद करता है बिभिन गुनों से भरपूर गोवी के पत्तों का सेवन किसी न किसी रूप में जरूर करें लेकिन स्वास्त संबंधी कोई अन्य समस्चा होने पर इसके इस्तमाल से पहले विशेशक की सला जरूर लें ये थी आज की जनकारी आप सबों के लिए दोस्तों अगले विडियो में फिर किस जनकारी के साथ मिलेंगे तब तक के लिए जैहिंद